Hey guys, this is Basar Saleh and we are back again with a new video. तो आज की हमारी वीडियो ये क्या है बे? साले एलियन की लावे। भाई मेरी नहीं है ये। तो क्या एलियन की साले? एलियन की। अरे रुक तो। अबे भाई ये शैम्पू है। भाई देखो ये है शैम्पू और इससे करने वाले हम लोग प्रैंक। बाकी देखो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। बाकी भाई सब्सक्राइब भी कर देना। एक्शन होल्ड रखना है। बिल्कुल सीधे निकल जाओ। सीधे। ओह नो। अरे भाई कहाँ पोछे? नाक निकल आई है। अरे पोछ ली भैया। अरे आप लोग पसीने से मेरा धुल जाएगा ना। इस पे जाओ ना पोछ। किधर? एक्शन हो। अरे नाक निकल आई यार मेरी। ओके। ये इस वाले गेट से निकला। अरे हमें क्यों पूछ रहे? अरे सुनो तो। अरे गंदगी आ गई मेरे, घिन आ रही है। क्या कर रहे हैं? बहुत गंदगी से। ये तुम्हारे नाक से निकला है यार। तो तुम्हारे शरीर में पोछना है। अरे भैया ये मॉल रोड किधर पड़ेगा? मॉल रोड। हाँ? Run. बड़ा चुरा। अच्छी किधर? बस। उधर धुलो जाके हमको क्या दिखा रहे हो यार? दिखा नहीं रहे, पोछ रहे हैं। ये क्या है? नाक है। अरे उधर लगाओ यार। अरे पोछ रहे यार। अरे यार नहा धोकर आए हैं यार। नहा धो रहा तभी तो पोछ रहे हैं। क्या यहाँ पे पोछेंगे? अपना हाथ गंदा करेंगे? उधर लगाओ। अपना हाथ गंदा करेंगे क्या? इसको पोछो जल्दी। नहीं नाटक ना करो, जल्दी पोछो। कपड़ा अपना नहीं है मेरे पास। उधर पोछो यार। छी यार हमें घिन आ रही है। जल्दी लाओ, जल्दी लाओ। देख लो लटक रही है, लटक रही है। आप यहाँ से निकल जाओ। आपको बता। हाँ जी। यही मान लो। इस तरफ निकल जाना। अरे ये सब नहीं। छी। हटाओ इसको। इसको पोछो। अरे हटाओ। अरे पोछो। कहाँ पोछो? पोछना पड़ेगा। जल्दी पूछो। हटा। अरे पोछ यार। अपने काम कर रहा हो तो हमसे कह रहे हो। तो ये भी तो एक जरूरी काम है। क्यों कर रहे हो उसको हम यार? अरे पोछो यार। उधर कहीं हाथ में पोछ लियो, पेपर पड़ी है उधर पोछ लियो। ये बगल जो दिखा रहे हो, बगल में पोछो अपनी। गड़ेगा बाल छोटे छोटे ना तो उसमें गड़ेगा। अरे यार उधर पूछ लो यार भाई यार आप। अरे पोछो यार, मेरे लग रही यार, जल्दी हटा भैया। अरे भाई यार इधर पूछ लो ना। गंदा हो जाएगा मेरा हाथ। घास पड़ी हुई है। मेरा हाथ गंदा हो जाएगा। वो हम नहीं पूछ पाएंगे भाई इसको। अरे भैया परेशान हो जाएंगे पूरी तरह से। काम करना है। अरे घास में अरे यार तुम कैसी बात कर रहे हो यार, अजीब गरीब। घास में हाथ मारेंगे, मेरे हाथ नहीं गंदे हो जाएंगे? हमारे हाथ गंदे हो जाएंगे यार, आदमी का शरीर गंदा नहीं हो जाएगा ये बताइए आप। तो शरीर तो पहले से गंदा पड़ा हुआ है। शरीर गंदा पड़ा हुआ तो आपके लिए पड़ा हुआ कि आपका हाथ यहाँ। अरे तुम्हारा हाथ सही है। चाचा मेरी बात तो सुनो। तुम जो कह रहे हो तो पहुँचो। गलत बात है सब। 1 2 3 4 5 लोग एक इंसान से लड़ रहे, वो भी हरी हरी नाक की वजह से। क्यों रहा आपसे कह रहे हाथ में हाथ। 5 लोग लड़ रहे हो। इसको पोछे यार, नाटक ना करो फिर। दूर रखो फिर। दूर नहीं, हम पोछेंगे यार भैया। पहुँच के दिखाओ शरीर में। देखो एलियन की नाक है ये, हम तुम्हें सच बता रहे हैं। बोला था कि ऐसा तुम छीकोगे। एलियन पे भी एलियन भैया पोछो यार। तुम भाई तुम तो शरीफ दिख रहे हो यार इतने। शरीर की माता बोला तेरे मूड खराब मत करो जाओ। गाली बक रहे हो अब तुम, इतने शरीफ दिख रहे हो। हमें शरीफ लोग भी गाली बकने लगे। कह रहे हैं कि भाई अरे नीचे नहीं पहुंच सकते हम, बहुत पवित्र है, पवित्र नाक है, नीचे नहीं पहुंच सकते, गंदी हो जाएगी। हम कह रहे हैं पूछना पड़ेगा, बहुत बुरा हो जाएगा, समझ लीजिएगा। धो कर आए ना अपने आप को। तो अपने आप को तुम नहीं धो के आए हो? तो मेरे शरीर से निकला ना। क्यों करेगा? मेरे शरीर से निकला है, अपने नहीं पहुंच सकते हम। दूध एक मुंह कुछ मालूम हाँ एक सेकंड अभी हम बताएं। तुम बदतमीज जा सवार हो गया। क्या मारोगे? अच्छा सुनो, हम मारोगे? बदतमीजी जा रहे। अच्छा मेरा गुनाह क्या? ऊपर मेरा गुनाह क्या? कितना चालू
करेंगे समझ लो ना 4 साल से ज्यादा तो मेरा गुनाह क्या है ये बताओ? चप्पल से मारो बात कर तू फिर कहेंगे पुण्य आया बे बात कर रहे हैं। अपनी क्या मैं चप्पल से मारोगे? भैया हमें चप्पल से मार रहे हैं। अच्छा सुन पहले भैया, रुको हेलो अरे 5 मिनट रुक जा यार साले पागल एक आया है। पागल है क्या ये? हाँ ठीक है 10 मिनट बाद। हाँ, जल्दी बात करो ना कि पूछना में। अभी बेइज्जती होने तुम्हारे 2 मिनट में बेइज्जती क्या हो जाएगी? ये ना सुनो मेरी नाक है पवित्र। रखो फोन रखो जल्दी। 10 चलो सेकंड ठीक है बेटा मैं सुनो तो मेरी बात। अरे मत मजाक कर।